नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरा कोटि कोटि सादर प्रणाम। मेरे आदरणीय सभी गुरुजन को मेरा कोटि कोटि सादर प्रणाम। दोस्तों, आज हमारे पास एक एलजी का कन्वेक्शन आया था, माइक्रोवेव, जिसमें ये टच पैनल ख़राब था। तो दोस्तों, इसमें हमने ये माइक्रो स्विच लगाए हैं, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये सभी एक एक करके हमने 20 स्विच मेरे लगे हैं टोटल। और ये जो वायर ऊपर गई हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं ये, और इन सभी वायर पे हमने एक मार्क कर लिया नंबर, जैसे ये 2 नंबर, ये 6 नंबर, ये 7, 3, 5। तो इस प्रकार से यदि कल को कोई वायर टूटती है तो ये यहाँ का नंबर यानी 1 से 13 तक की डिजिट है इस पैनल की। इस प्रकार से हम ये लगा सकते हैं। और अभी मैं आपको इसको चला के भी देख लेते हैं एक बार। जैसे कि ये स्टार्ट का बटन है, आप देख सकते हैं इसमें यहाँ 0 डिजिट आ गया। और ये मैं स्टार्ट का बटन दबाता हूँ तो ये 30, आपको आवाज़ भी आ गई होगी चलने की, देखिए। और ये स्टॉप का मैं दबाता हूँ, देखिए यहाँ पे ये स्टॉप भी हो गया। तो इस प्रकार से मेरा जो डन हुआ। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।